व्हाट्सअप गाइस, शुभजीत मौलिक ब्लॉग चैनल पे आपका स्वागत है। आज उसी चीज़ का अनबॉक्सिंग करके रियलमी का डाटा केबल, चाहे आप चार्जिंग केबल भी बोल सकते हैं, टाइप सी ऐसा पैकेट में भेजा है। देखते हैं इसके काट के कंपनी ने कैसा प्रोडक्ट भेजा है। अच्छा, इसको बिल्कुल इस वाले टाइप पैकेट में भेजा है। 999 केबल के एमआरपी लिखा है, डाटा केबल लिखा है, 30 वाट हुक टाइप सी चार्जर लिखा है। देखते हैं पैकेट निकल के। ये रही केबल दोस्तों, USB की टाइप सी केबल है। चलिए चार्जर के साथ लगा के एक बार टेस्ट करके देख लेते हैं चार्ज हो रहा है नहीं हो रहा है। ये है रियलमी का डार्ट चार्जर 30 वाट का। सुपर डार्ट नहीं है, डार्ट चार्जर है रियलमी का। यहाँ से देखिए कट हो गया है, पता नहीं कैमरा में कितना आ रहा है, बदल देंगे। इसको साइड में इस वाली केबल को लगा के देखते हैं। बिल्कुल पीला कलर में दिया है, उसका था वाइट कलर का। लेकिन केबल का जो लेन है वो थोड़ा छोटा लग रहा है मेरे को ना, एक ही साइज का है, बाद में देखेंगे। टाइप सी पोर्ट है। ये रहा दोस्तों, चार्ज तो हो रहा है, देखते हैं कैसा चार्ज होता है। नया केबल से लगाया है। फास्ट चार्जिंग हो रहा है। चलिए देखते हैं कितना तेजी से देता है। रियलमी 8 फोन है। ये जो केबल है ये USB टू टाइप सी केबल है। दोनों का टाइप सी नहीं मिलेगा, एक ही तरफ मिलेगा। 76% हो गया है। चार्ज ठीक ठाक हो रहा है। तो आज के इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, कमेंट, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और हाँ, पास में आते हुए बेल आइकन को